भाई आज बहुत स्पेशल दिन है मेरे लिए क्योंकि हम लोग जो है आज बाय करने वाले हैं अपनी ड्रीम कार। हम लोग फाइनली गाड़ी लेने वाले हैं आज। अब तुम लोगों को लग रहा होगा कि यार डक्की भाई हाँ कौन सी गाड़ी लेने जा रहे हो, कोई स्विफ्ट ले लोगे, कोई कोरोला ले लोगे, कोई स्पोर्टेज ले लोगे ना। वो गाड़ी ना 5 लाख की है ना 50 लाख की है, वो गाड़ी 5 करोड़ की है। हम लोग लेने वाले हैं ऑडी ई-ट्रॉन GT। ये वो सबसे पहली गाड़ी है जो मैंने चलाई थी। ये मेरे फादर की थी, तब मेरे पास पैसे नहीं हुआ करते हैं तो मैं जो हूँ यही चलाता है, कोई भी नहीं देख रहा होता है। फिर मेहनत की, दिन रात जागा मैं, आंखें काली करवा के थोड़े से पैसे आए तो मैंने ले ली होंडा सिविक। मुझे अभी भी याद है जब मैंने ये गाड़ी ली थी मेरा बैंक बैलेंस टोटली 0 हो गया था और अल्लाह ने तौफीक दी और हमने लेके दी अपनी मामा को ब्रांड न्यू शेंगन एल्सविन। तो बैंक तो हम लोग पहुंच गए हैं, अंदर जाके देखते हैं क्या सूरत हाल है। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? ठीक है, तबीयत ठीक है आपकी? यार कैश मिल जाएगा? गाड़ी ले रहा हूँ मैं देख के मिल जाएगा? मिल जाएगा मैं। अच्छा चलो मैं वेट कर रहा हूँ। ले ओके ओके ओके। सर ये ऐसे 50 और आ रहे हैं। ऐसे 50 और आप अभी ये काउंट करें, बाकी आ रहे हैं। चलो सही, ओके ओके। बंद कर दो, बंद कर। क्यों? हुए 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 ये कहाँ से चोरी किया है? ओ यार सारा कैश ले आए हो, पागल तो नहीं हो? हैं? ओ भाई रियल है? बैंक लूट के आए हैं। लग रहा है मैं जो निकलता हूँ। चलो ना। हमारे अपनी गाड़ियाँ सफाई कर रहे हैं। क्या हाल चाल है? अल्लाह का शुक्र, आप बताएं। अल्हम्दुलिल्लाह, आप सुनाएं कैसे हैं? सुबह सुबह गाड़ियाँ धो रहे हैं यार, एक ही काम है रोज सुबह का। चले अंदर चलते हैं, बाहर गर्मी बड़ी, अंदर चल के काम करते बात करते हैं। ई-ट्रॉन चाहिए, ई-ट्रॉन चाहिए। GT का मसला ये है, देखिए छोटा भाई हैं आप, लेकिन मसला ये है कि वो मैंने अभी चलाई नहीं। जब से ली है ना, मेरा ख्याल है 300 किलोमीटर नहीं चली हुई। आपके पास आया भी इसलिए हूँ। अभी देख सकते हैं गाड़ी? हाँ बिल्कुल देख सकते हैं। ओके आ जाए, सामने खड़ी है। रोज सुबह कपड़ा उतारते हैं, उतारे उधर से। ये तो बहुत हरामी है यार। पेशाब निकला है बाबे। पेशाब निकला है। लाइटें देख तू, लाइटें देख। उतार ले पूरा? हाँ उतारे। रोज सुबह इसको उतार के दफ्तर जाने से पहले देख के फिर दफ्तर जाते हैं। अच्छा नंबर भी नहीं लगा हुआ अभी? नहीं यार, चलाई नहीं। तो भाई ये है ऑडी ई-ट्रॉन GT, टोटली न्यू कार है। आई थिंक सुनील भाई ने शायद एक बार चलाई होगी। अगर मैं ये फैक्ट्री से निकलवाने की कोशिश करता तो मुझे जो है ना काफी टाइम लग जाता, तकरीबन कोई 5-6 महीने। तो पीछे से इसको, मुझे इसकी शेप बड़ी पसंद है। ओए यार बाप इधर आ यार, ये देख भाई ड्रीम कार यार। मैं आप लोगों को तो नहीं बताया हुआ, रोडों पे चल रही होती ही ना, मैं बस उसको फॉलो करता था चाहे वो दूसरे शहर ही क्यों ना जा रही हो। अच्छा मैं पहली बार इतने करीब से देख रहा हूँ, मैंने नहीं देखी थी वैसे। टेल एंड है ना, ये मुझे बहुत ही खूबसूरत लगता है। इसका जो बम्पर, हाँ ये बैक से तो बहुत बोरिंग, बैक से तो मेरे ऐसी है। मैं कहना चाह नहीं रहा था। क्या मैंने सोचा था एक दफा, फिर मैंने कहा ये थोड़ी बिलो द बेल्ट हो जाएगी। अगर जवाब आ गए तो फिर की करांगे। नहीं खैर है, डक्की भाई का चैनल है, आंख चलता है। हरामी। एक चीज दिखाऊं? हाँ। ऊपर देखो। अच्छा मुझे नहीं पता था। भाई साहब ये देखो, ऊपर पूरी छत शीशे की है भाई। पूरी छत, पता नहीं कैमरे में फिट हो रहा है कि नहीं, लेकिन पूरी छत शीशे की है भाई ऐसा लग रहा है किसी जहाज में बैठे हो, स्पेसशिप पे। पूरी न्यू है, इन्होंने स्टिकर भी नहीं उतारे है भाई। ना उतारना ना। हाँ क्या बात है यार, पूरी इलेक्ट्रिक कार है। मनाते हैं अभी इनको, मनाते हैं। अच्छा ये अच्छी बात ये है कि आपके पास स्पोर्ट्स कार भी हो जाएगी और आपके पास 4 सीटर कार भी हो जाएगी। फैमिली को भी बिठा सकते हो। और भाई भागती है, कोई 3-4 सेकंड के अंदर ये 100 मारती है यार, 100। यही लेके और जाएंगे। मैंने सेविंग की है कसम से यार, मैं नहीं खर्चता ताकि मैं एक ही बार वो चीज लूं जो मुझे पता है कि यार मुझे चाहिए। आओ ना, बात करते हैं उनके साथ। चलो ट्राई मारे आज। आ जाओ। अच्छा सुनील भाई, मैं आपको मतलब एक ऑफर देता हूँ, अगर आपको समझ में आता है तो ठीक है मुझे बता दीजिएगा, अगर आपको नहीं भी आता तो आप मुझे बता दें क्योंकि मैंने लेके जानी है। अच्छा मसला ये है साथ कि इट्स नॉट अबाउट मनी। मेरे लिए गाड़ी के लिए पैसों का कोई इशू नहीं है, अल्हम्दुलिल्लाह आपने देखा जितनी खड़ी है वो इशू नहीं है। एक इमोशनल वैल्यू है, बट आई कैन स्टिल अंडरस्टैंड कि जिस एज में आप हैं इंसान को एक्साइटमेंट होती है। जब मैंने भी देखी थी मुझे रात को नींद नहीं आई थी, आप भी लग रहा है रात से सोई नहीं अभी तक। कैश भी रेडी है, सिर्फ पेपर एक साइन होना है। मैं आपसे कह रहा हूँ, मैं पैसों का इशू नहीं है, मैं आपको चेक लिख देता, कोई इशू नहीं है। आपके साथ मेरे पैसों की है वो बात नहीं है। आई रियली अप्रिशिएट कि आप माशाल्लाह अपनी हार्ड एंड मनी से गाड़ी लेना चाह रहे हो, इसलिए मैं आपको गाड़ी दे देता हूँ, लेकिन एक ऑप्शन के साथ। ऑप्शन ये है कि जब भी आपने बेचनी है तो बाय बैक का जो पहला राइट ऑफ रिफ्यूजल मेरे पास होगा। जो मार्केट रेट होगा जब आप बेच रहे हैं, साल बाद, 2 साल बाद, 3 साल बाद, आप मुझे फोन करके पूछेंगे यार सुनील भाई गाड़ी इतने की बिक रही है, पहला राइट आपका है। इफ आई रिफ्यूज, आप बाहर दे देना तो मुझे दे देना। अभी आपको मैं गाड़ी दे देता हूँ। हाँ डील डन है।
और Thank you राइट so ऑफ much. मेरा ये आपका कहते हैं मर्दाना वर्ड नहीं नहीं बदनाम हो गया भाई। आओ तो अल्लाह का लाख लाख शुक्र, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हमारी डील डन हो चुकी है, ये गाड़ी मेरे नाम हो चुकी है। भाई मैं तुम लोगों को अभी सब बता नहीं सकता इस वक्त। आप लोगों ने हमेशा मुझे सपोर्ट किया। आई स्वेयर टू गॉड, आज से अगर 6-7 साल पहले चले जाओ, जिंदगी में कभी सोचा भी नहीं था। थैंक यू यार, मैं क्या बोलूँ यार, थैंक यू सो मच। भी लोग ये वीडियो देख रहे हैं ना, मैं उन्हें कहना चाहूंगा कि यार कभी भी हिम्मत मत हारना। आप जिस मर्जी फील्ड में हो मेहनत करते रहो। अगर आपको अपनी मेहनत का सिला नहीं मिल रहा या कोई रिजल्ट्स नहीं मिल रहे तो टेंशन मत लो, क्योंकि मैं गारंटी देता हूँ कि तुम लोगों की जिंदगी में एक दिन आएगा जब तुम अपने सारे ख्वाब पूरे करके बोलोगे कि यार मुश्किल बहुत था, नींदें हराम की, कुर्बानियां बहुत दी, लेकिन मजा आया। आई मेड इट।